सर्दी के दिनों का आते ही हमको नज़ला, जुकाम, खांसी व गले में घर घर की आवाज होना, होठों का फटना, पैरों की तलने की बाहें फटनी और शरीर खुश्क होने लग जाता है। ये अक्सर भारतवर्ष में लोगों को ज्यादा प्रकार से महसूस होता है, परंतु आयुर्वेद के अंदर कुछ ऐसे छोटे छोटे उपाय हैं जिनसे हम अपनी इन विकराल रोगों से बचाव कर सकते हैं। सरसों का तेल या गाय का थोड़ा सा कटोरी में गर्म करें और शाम के टाइम में सोने से थोड़ी देर पहले उसको नाक से उसकी खुशबू लें। वो खुशबू अंदर जाती है, हमारे बहुत सारे जो बैक्टीरियल है, फंगल है, उनको रिमूव कर देती है और हमारे अंदर एक नई ऊर्जा पैदा करने लग जाती है। इससे हमारे मस्तिष्क को भी एनर्जी मिलती है और नाक भी साफ रहने लग जाता है। धीरे धीरे जो नज़ला जुकाम जो हमारे फंसे हुए थे शरीर के अंदर, वो बाहर निकलने लग जाते। हो सके तो जो रात का खाना खाते हैं तो उसमें एक कली लहसुन की भोजन के साथ जरूर खाएं। वो भी बहुत सारी ठंड के जो प्रकार से शरीर को तकलीफ, बीमारी पैदा होती है, उनका बचाव करती है। जब भी आप चाय पिए तो उस चाय के अंदर 5 पत्ते तुलसी के और 5 दाने काली मिर्च के जरूर डालें, तो उसके अंदर उनका असर आ जाए और उसकी चाय पीने से हमारी सर्दी का प्रकोप से बचाव होने लग जाता है। कभी कभी हम ये भी देखते हैं कि होठों पे खुश्की आ गई, होठ फटने लगे, बहुत बुरा लगता है। हम बार बार होठों को से ऊपर से चमड़ी हाथ से उखाड़ते रहते हैं। उसका इलाज भी सरसों का तेल ही है। सरसों के तेल को नाभि पे नहाने से पहले अच्छी तरह से नाभि के अंदर और नाभि के बाहर चारों ओर कम से कम 2 मिनट तक लगाते रहें और उसकी मालिश करते रहें, जिससे हमारी नेत्र ज्योति भी बढ़ेगी, कानों में सुनाई भी ठीक देगा, नज़ला जुकाम भी नहीं होगा और जहां कहीं बदन की खुश्की होगी वो भी ठीक हो जाएंगे। क्योंकि नाभि का जो संबंध है हमारे शरीर की नसों के साथ, वो 72,000 नसों से जुड़ी हुई है, उनको लुब्रिकेशन मिल जाती है। हाँ, इसको करने में टाइम तो लगेगा, 6 महीने साल लग जाए, बट उसके बाद आपकी छोटी छोटी प्रॉब्लम खत्म हो जाएंगी और आपके ऊपर सर्दी का प्रकोप ज्यादा नहीं हुआ। मैं आशा करता हूँ ये छोटी छोटी टिप वाली वीडियो आपको अच्छी लगेगी। आप इसे शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।